आज सकाळ प्रत्येकटी खबर गुरुत्वपूर्ण से 15टी बड़ खबर रही जहाँ कि आपंकर कम रही वीडियो को संपूर्ण देखि रखु समस्त खबर उपरे नजर रखिपारे। आम रिक्वेस्ट करूँ वीडियो को संपूर्ण देखा सहित अलग सांगसाथी मानक शेयर करूँ। चैनल को नुआ कर चैनल को सब्सक्राइब रखु पाखर सहित बेल आइकन ऑल बटन प्रेस करूँ। प्रतिदिन आम चैनल न्यूज देखा सहित आपण जिला शेयर करूँ। आम चेष्टा करूँ आपण जिलार किसी न्यू न्यू अपडेट इनफॉरमेशन तो आशा करूँ वीडियो निश्चित भाव में आपको बहुत सारा हेल्पिंग हो। वीडियो भल लगी निहत वीडियो गोटे लाइक सहित चैनल को सब्सक्राइब कर पाखर बेल आइकन ऑल बटन प्रेस करने। आज सकाळ प्रथम खबर होची बुलेटिन आरंभ करबा से देश विषय एबे एही सप्ताह सिलेबस उपरे निष्पत्ति नियाजिबो ओ छात्र छात्री द्वंद्व दूर हेबो बोली गणशिक्षा समीर दास सूचना देइचंती। सिलेबस संपर्क में विभाग पक्षरु सचिव द्वारा जहाँ कि चार्ज करछंती याक नै विशेषज्ञ पक्षरु कमिटीर रिपोर्ट पक्षर दिया जाइछि। केबे यार प्रोत्साहित हबो सिलेबस कमिटी या नै निष्पत्ति होई नथिबार गणशिक्षक समीर दास कहछंती। सीबीएसई रे सिलेबस कटिबा परे किछि विषय को नहीं द्वंद्व थिला जहाँ कि सेहीपरि न हेबाकु नहीं ता उपरे नजर रखा जाइछि। केते प्रतिशत सिलेबस कमिबो स्कूल खोलिया पर निर्भर करुच्ची ताहाको नै मंत्री समीर दास कहछंती। परवर्ती खबर जदि आपण पाखरे पुराना मुद्रा थाए ताहले आपनको 10 लाख टंका मिलबार किछि सूचना मिलिछि। समय अनुसार सब किछि परिवर्तन होइते सेमिति किछि टंकार भी परिवर्तन होइछि। जदि आपनको पाखरे जेमिति कि किछि पुराना नोट बा पुराना मुद्रा अछि ताहले आपनको सेतिरे मोटा अंकरे पैसा मिली पारे। जदि आपनको पाखरे एही सब मसिया रे एही चित्र टंका थाए ताहले आपनको टंका मिलिबो जाहाकु नै सरकार घोषणा करछंती। तेबे आसंतु से पुराना मुद्रा विषय जानिबा। जदि आपंक पाखरे 50 टंकिया पुराना नोट तेबे आपंकर 20,000 टंका मिलिबो। से नोट पछरे भारत संविधान चित्र थिबो दरकार ओ से नोट मझिरे रंग केसर ओ 100 रंग बैगणी रहिबा दरकार। ता फଳରେ आपण मानको नोट देई टंका नहीं पारे। जदि आपंक पाखरे पुराना नोट 1 टंकिया कॉइन थाए ताहले आपको 80,000 टंका मिलिबो जहाँकि किछि सरकार तरफ सूचना मिली। आजिर परवर्ती खबर पुणी मिलिबो मागणा राशन जानतु कौन रही सूचना अनुसार एबे मागणा राशन चुआरे लाभ पाइबकु जदि आपण माने अधिकार अछि ताहले आपनको जदि मिलु नहीं सम्मुखीन भावे अभियोग करिपारिबे। तेबे सरकार को नुआ नियमटी जानि रखंतु कौन रही खाद्य एवं जुगण नियंत्रण कार्य रे किंबा राज्य रे उपयुक्त सहायता केंद्र रे अभियोग करिपारिबे। एथिपई सरकार को 12 फ्री नंबर रे आपण मानकु कॉल करिया को पड़िबो। नंबर गुडिक होची 1800 180 2087 आउ गोटे नंबर होची 1800 212 5512 एवं 1967 रे जारी करिसंती। लॉकडाउन भितरे आत्मनिर्भर भारत अभियान अधीन रे केंद्र सरकार मात्र 2,51,000 प्रवासी श्रमिकों को खाद्य बंटन करछंती। उपयुक्त एवं खाद्य मंत्रालय अनुଯାयी खाद्य शस्य कम बंटन सूचाई देइछंती। प्रकृतर प्रवासी श्रमिकों को बहु संख्या रे कम थिला बेले लॉकडाउन परठारु केंद्र सरकार रेशन कार्ड नथिबा लोकों को मध्य मागणा रे राशन प्रदान करछंती। तेबे जदि आपण मानकु राशन कार्ड थाई मध्य आपण को लाभ दे हेई पारुनी ताहले आपण माने एई दुईटी नंबर रे अभियोग सहित आपण मानकु मिली परिबो राशन कार्ड जाकी सरकार को नुआ सूचना देइछंती। परवर्ती खबर कटक सहर रे एबे समस्त योद्धांकु नहीं मध्य एबे 114 जन आक्रांत सृष्टि होइछंती। सूचना अनुसार आज सरकार संगरोध रे 12 जन कोविड योद्धांक समस्त कटक सहररु मोट 113 जन कोरोना आक्रांत चिन्हट होइछंती। ଏହା ବ୍ୟତୀତ संगरोध थिबा बेरे कंटेनमेंट रूट रे जने पुरुष कोविड योद्धा को कोरोना पॉजिटिव चिन्हट होइछंती। कोरोना महानगर निगम पक्षरु एही सूचना दिया जाइछि। संक्रमक ने एक रोगरोध रे 34 जन गृह एवं संगरोध रे नै 34 जन स्थानांतर संक्रमण रे 33 जन आक्रांत होइछंती। सीएमसी पक्षरु दिया जाइतिबा सूचना अनुसार एसपीएस रे एवं साइलेंस रे 19 को नै आक्रांत चिन्हट होइछंती। आ व्यतीत
13 जन पुरुष 3 जन महिला और 3 जन कोविड योद्धा रही, जहां ने एबे 2 जन पुरुष और जड़े महिला आउ एक सरकारी संगरोधରେ जड़े लेखे पुरुष एवं कर्मचारी और अन्य एक रंगरोधରେ 6 जन एक पुरुष को आक्रांत होती। परवर्ती खबर, भारत में मात्र आउ 23 दिन मध्य कोरोना टीका मिलिबो बोली सूचना मिली। यार खबर प्रभावित होईची सीएसयू इंडस्ट्री एबे ऑफ इंडिया ऑक्सफोर्ड एवं आंट्रिस चेन रे सहायता प्रस्तुति कोविड को नहीं भारत में 73 दिन मध्य मागणारे ओपलैंस करा खबर प्रकाशित होईची। मात्र सीओ रे इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया पक्षर जारी करा एक विस्तृत यह खंडन करा पक्षर संपूर्ण भाव सफल हेले यह समस्त उपयुक्त हेबो बोली एथिरे दर्शा सहित विभिन्न वैद्यक अनुमति मिलवा सहित आवश्यक रही। सूचना यह सहित दर्शाई कहते भारत में कोविड अन्यंतु नहीं समस्त को कोरोना औषध मागणार मिल। परवर्ती खबर, देश में कोरोना संक्रमण संख्या एवं 30 लाख टपी सारानी। सूचना अनुसार विश्व महावीर नेभल को नहीं कोरोना भूताणु भारत में समस्त 180 देश को हतोत्साहित कर रखी। वर्तमान सुधा 2,29,000 ऊर्ध्व लोक संक्रमण हो सारी बेले 7,93,00,000 रु मृत्यु घटी। भारत में प्रतिदिन भूताणु संक्रमण बढ़ी बढ़ी चली। स्वास्थ्य मंत्रालय पक्षर आज जारी करा अनुसार देश में वर्तमान संख्या को नहीं 30,84,994 जन पहुंच सारी। परवर्ती खबर, नवरंगपुर जिला तेंतुलीखंडा पंचायत रे 3टी राजस्व ग्राम 48 घंटा सटडाउन बड़ घोषणा कोरोना संक्रमण दृष्टि रखी यही पदक्षेप नि तेंतुलिया कंटी सरपंच मंत्री नायक सूचना देते। सदर तेंतुलिया कंटी दिन को दिन आक्रांत संख्या वृद्धि पाते बेले तेंतुलिया कंटी ग्राम पुणी 4 जन आक्रांत संख्या चिन्हट होती। अन्यपटे संक्रमण कोविड को नियम को नहीं अणदेखाई करी जनता बिना कार्य एणेकेतर बुलाबंदी करुच्ची फल गोष्ठी संक्रमण होगा नहीं आशंका होईची। परवर्ती खबर, जीएमएल डाउनलोड ईएमएल पठाइबा एवं पठाइबा आचार करी हेउनै बोली एक रिपोर्टर सूचना मिली। रिपोर्ट अनुसार गूगल यह मध्य निश्चित करी जे जीएमएल सहित मध्यवर्ती समस्या अच्छी एवं खूब शीघ्र अधिक विवरणी प्रदान करेंगे। अनेक लोक मैंने उपयुक्त रिपोर्ट कर गूगल ई गुमल ने क्लासिक एथरे जीएमएल सेमान को गत 1 घंटा हेबो ईएमएल पठाई किंबा प्लाम रे एक संकलन करने को देउनी। डाउन एवं डिस्टेंस रे एक समस्या केवल भारत लोक मानक पई नुहे, ऑस्ट्रेलिया, जापान एवं विश्वर अन्य अंचल मध्य देखा जायछि। परवर्ती खबर, मागणार मिलिबो कोरोना वैकेंसी। सूचना अनुसार रूस रे एबे कोरोना वैकेंसी आविष्कार करथिया बेले ब्रिटेन ऑक्सफोर्ड रे एक यूनिवर्सिटी वैकेंसी उपरे सारा विश्व में आशा रही। यह भारत में उत्पादन करने पूर्व सीएस इंडस्ट्री अनुमति मिल सारी एवं या सहित वैकेंसी को नहीं एक बड़ खबर शुणा मिली। केंद्र सरकार सेयानकोर इंडस्ट्री भाव वैकेंसी किणी लोकों को मागणार देवाकू योजना करने को कहुई। भारतीय गणमाध्यम आज तत् एक रिपोर्ट अनुसार सरकार सीओर्स को नहीं इंडस्ट्री ठारू वैकेंसी किणी लोकों को मागणार जोगाई देवाकू योजना कर बड़ घोषणा करी सोशल मीडिया रे भाइराल होगा लगी। परवर्ती खबर, एबे राउरकेला नहीं बड़ खबर आसिला। सपांत शनिवार और रविवार सटडाउन को नहीं विभिन्न थाना पुलिस पक्षर अंचल अभियान मानक साबाड़ करने को पुलिस पेट्रोलिंग व्यवस्था कड़ाकड़ी जारी रही। राउरकेला रे बिश्रा छक, उदित नगर छक एवं पानपोष छक, सेक्टर 2 रे विजु पट्टनायक छक और सरग नगर माँ मंगला छकरे थाना गाड़ी एवं पुलिस कर्मचारी माने उपस्थित रही हेलमेट मास्क आदि पिंधि नथिबार अनुमान करुचंती। युवक पीढ़ी माने दायित्व न करी सेमानक मास्क परिधान अपील रे रही। सेही भली सहब नगर अन्य माने छकरे पीआरसी रे वैकेंसी रे पुलिस कर्मचारी माने भयभीत एवं सटडाउन समय बाहर बुलाबुली न करने परामर्श देथिया परे भी पिंधिबाकू मास्क अनुमोदन करछंती। आसंता काले एहिबरी किछि नुआखाई जोगु सटडाउन कोहल करा जायथिला।
ଅନ୍ୟମାନେ ଅର୍ଥାତ୍ ବାହାରେ ବୁଲାବୁଲି ପ୍ରକାଶ ପାଉଛନ୍ତି। ପରବର୍ତ୍ତୀ ଖବର, ଉତ୍ତର ବଙ୍ଗୋପସାଗରରେ ଏକ ଲଘୁଚାପ ସୃଷ୍ଟି ହେବାର ସମ୍ଭାବନା ରହିଛି। ଏହାର ପ୍ରଭାବରେ ରାଜ୍ୟରେ ଆଜିଠାରୁ ବର୍ଷାର ସମ୍ଭାବନା ରହିଛି। ତେବେ ସାମାନ୍ୟ ବର୍ଷାକୁ ନେଇ ଏବେ ସୋମବାରଠାରୁ ପ୍ରବଳ ବର୍ଷା ହେବ। ବିଶେଷ କରି ଉପକୂଳ ଓ ଉତ୍ତର ଓଡ଼ିଶାରେ ଅଧିକ ବର୍ଷା। ବୁଧବାର ଯାଏଁ ବର୍ଷାର ପ୍ରକୋପ ରହିବ। ଲଗାଣ ବର୍ଷା ପ୍ରଭାବରୁ ଗତ କିଛିଦିନ ଧରି ଦକ୍ଷିଣ ଓ ଉତ୍ତର ଓଡ଼ିଶାରେ କେତେକ ଜିଲ୍ଲାରେ ତଳି ଅଞ୍ଚଳରେ ପାଣିପାଗ ସହ ହେକ୍ଟର ପିଛା ଜମି ବୁଡ଼ିଯାଇଛି। ଗତକାଲି ଠାରୁ ବର୍ଷା କମିବା ପରେ ସ୍ଥିତି ଥରୁଛି। 7 ଦିନ ଭିତରେ କ୍ଷୟକ୍ଷତିର ରିପୋର୍ଟ ଦେବାକୁ ଜିଲ୍ଲାପାଳମାନଙ୍କୁ ଶୁକ୍ରବାର ନିର୍ଦ୍ଦେଶ ଦିଆଯାଇଛି। ଆଗାମୀ ଲଘୁଚାପ ଓଡ଼ିଶାରେ ଦୂରେଇ ରହିବା ପାଇଁ ଛତିଶଗଡ଼ ଏବଂ ଝାଡ଼ଖଣ୍ଡରେ ବର୍ଷା ବଢ଼ିବାର ସମ୍ଭାବନା ରହିଛି। SBI ଆଣିଲା 7.50% ଦରରେ ଲୋନ୍ ଆଣିଲା, ଯାହାକୁ ନେଇ ଏବେ ଭାରତୀୟ ଷ୍ଟେଟ୍ ବ୍ୟାଙ୍କ ଜରିଆରେ ଆପଣଙ୍କ ସ୍ୱପ୍ନକୁ ପୂରଣ କରିବାକୁ ଯାଉଛନ୍ତି। ଆଶ୍ଚର୍ଯ୍ୟ ଲାଗୁଥିଲେ ବି ଦ୍ୱନ୍ଦ୍ୱରେ ପଡ଼ିଥାନ୍ତି ଆବଶ୍ୟକ ନାହିଁ, ଯାହାକୁ ନେଇ ଏକଦମ ସତ କହୁଛି ବ୍ୟାଙ୍କ। ଯାହାକୁ ଏବେ ବ୍ୟାଙ୍କର ନିଜର ୟୁନିକ୍ ଆପ୍ ଜରିଆରେ ଆପଣମାନେ ଏହି ଲୋନ୍କୁ ଉଠାଇ ପାରିବେ। କମ୍ ସୁଧରେ ଲୋନ୍ ଅଫରକୁ ନେଇ ଦେଇଛି। ଏହା କେବଳ ଏତିକି ନୁହେଁ, ଗାଡ଼ିର ଆୟୁଷ୍କୁ ଉପରେ ମଧ୍ୟ ଖାସ୍ ଡିସ୍କାଉଣ୍ଟ ମିଳିବ। ସେହିପରି କ୍ରେଡିଟ୍ କାର୍ଡ଼ ନେବା ମଧ୍ୟରେ 6,500 ଟଙ୍କାର ରିଚାର୍ଜ ଭାଉଚର ବି ମଧ୍ୟ ମିଳିବ। ଏହା ସହିତ ହେଉଛି ଅଫର ଅନୁଯାୟୀ ଯଦି ଆପଣମାନେ ପୋଷ୍ଟପେଡ୍ରେ ଗାଡ଼ି କିଣିବାକୁ ଭାବୁଛନ୍ତି, ତାହେଲେ ଲୋନ୍ ଆପ୍ ମଧ୍ୟରେ ବି 7.50% ଦରରେ ଆପଣମାନେ ଲୋନ୍ ମିଳିଯିବ, ଯାହାଫଳରେ କି ଆପଣମାନେ ଲୋନ୍ କରିବା ସହିତ ଗାଡ଼ି ବି କିଣିପାରିବେ। ପରବର୍ତ୍ତୀ ଖବର, କରୋନା କାଳରେ ମାଗଣାରେ ମିଳିବ ଚାକିରି। ସୂଚନା ଯେ ଆଗାମୀ 1000 ଦିନ ମଧ୍ୟରେ ଦେଶରେ ପ୍ରାୟ 4,05,000 ଗ୍ରାମରେ ଏକ ବଡ଼ ପରିବର୍ତ୍ତନ ହେବାକୁ ଯାଉଛି। ଆଗାମୀ 1000 ଦିନ ମଧ୍ୟରେ 4,05,000 ଗ୍ରାମ ଗୁଡ଼ିକରେ ଯୁବକଠାରୁ ଆରମ୍ଭ କରି ମହିଳାମାନଙ୍କ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ସମସ୍ତଙ୍କ ପାଇଁ ନୂତନ ସୁଯୋଗ ସୃଷ୍ଟି ହେବ। ଏହି ଯୋଜନା ଅଧୀନରେ 20 ଲକ୍ଷ ନୂତନ ନିଯୁକ୍ତି ସୃଷ୍ଟି ହେବ। ବିଶେଷ କଥା ହେଉଛି ଏହି ଚାକିରି ଗାଁରେ ହେବ। ଯୁବକମାନଙ୍କ ନିଜ ଗାଁ ଛାଡ଼ି ଏବଂ ସହରକୁ ଯିବାକୁ ପଡ଼ିବ ନାହିଁ। କେବଳ ଏତିକି ନୁହେଁ, 1000 ଦିନ ପରେ ଗାଁରେ ଲୋକମାନେ ପ୍ରତ୍ୟେକ କାମ ପାଇଁ ସହରକୁ ଯିବାକୁ ଆଉ ପଡ଼ିବ ନାହିଁ। କାହିଁକି ନା ବୁଲାବୁଲି ପଡ଼ିବାକୁ ହେବ ନାହିଁ। କାହିଁକି ନା ଗ୍ରାମ ଗୁଡ଼ିକରେ ଡିଜିଟାଇଜେସନ୍ ହେବା ସହିତ ଏହା ସମ୍ଭବ ହେବ ନାହିଁ ବୋଲି ବର୍ତ୍ତମାନ ଦେଶରେ ପ୍ରାୟ 1,05,000 ଗ୍ରାମରେ ଅଫିସ ଏବଂ ସ୍ଥାପନ କାର୍ଯ୍ୟ ହେବାକୁ ଯାଉଛି। ପରବର୍ତ୍ତୀ ଖବର, ନୂଆଖାଇରେ ଅଭିନନ୍ଦନ ଜଣାଇଲେ ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ନବୀନ ପଟ୍ଟନାୟକ। ସୂଚନା ଅନୁଯାୟୀ ଓଡ଼ିଶାରେ ରିପୋର୍ଟ ଅନୁଯାୟୀ ଆଜି ହେଉଛି ପଶ୍ଚିମ ଓଡ଼ିଶାରେ ଏକ ଗଣ ପର୍ବ ନୂଆଖାଇ। ଏହି ଅବସରରେ ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ନବୀନ ପଟ୍ଟନାୟକ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଅଭିନନ୍ଦନ ଜଣାଉଛନ୍ତି। ସେ ଟ୍ୱିଟ୍ କରି ସମସ୍ତଙ୍କୁ ନୂଆଖାଇର ଜୁହାର ବୋଲି କହିଛନ୍ତି। ସମସ୍ତଙ୍କ ସମ୍ବଲପୁରୀ ଭାଷାରେ ଏହି ଟ୍ୱିଟ୍ କରୁଥିବା ବେଳେ ସମସ୍ତଙ୍କ ଦୁଃଖ ସୁଖରେ ସେ ସାମିଲ ହେବାକୁ କାମନା ବି କରିଛନ୍ତି, ଯାହାକୁ ନେଇ ଟ୍ୱିଟ୍ ମଧ୍ୟରେ ସେ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଶୁଭେଚ୍ଛା ଜଣାଇଛନ୍ତି। ପରବର୍ତ୍ତୀ ଖବର, କରୋନା ମାଡ଼ ପାଇଁ ପ୍ରଭାବିତ ରାଷ୍ଟ୍ରୀୟ ବ୍ୟାଙ୍କର ବଡ଼ ଘୋଷଣା। ସୂଚନା ଅନୁଯାୟୀ କୋଭିଡ-19 କରୋନା ମାଡ଼ରେ ପ୍ରଭାବିତ ହେଉଥିବାକୁ ଯାଉଛି। ଦେଶରେ ରାଷ୍ଟ୍ରୀୟ ବ୍ୟାଙ୍କର PFCରେ କରୋନା ଯୋଗୁଁ ପ୍ରଭାବିତ ହେବାକୁ ଯାଉଛି। ଏହି PF ସବୁ ଗୁଡ଼ିକରେ ସୀମିତ ସମାନ। ଏହିଭଳି ପରିସ୍ଥିତିରେ PF ସବୁ ଗୁଡ଼ିକରେ ବେଶ ଜରୁରୀ ସୂଚନା ଦେଇପଡ଼ିଛନ୍ତି, ଯାହାକୁ ନେଇ ସରକାର ସହାୟତା କରୁଛନ୍ତି। ତେଣୁ ଆସନ୍ତା 2 ବର୍ଷରେ ଦେଶରେ ରାଷ୍ଟ୍ରୀୟ ବ୍ୟାଙ୍କକୁ ନେଇ ବ୍ୟାଙ୍କ ଗୁଡ଼ିକ ନିମନ୍ତେ 2,01,000 କୋଟି ଟଙ୍କାର ସବୁ ପଞ୍ଜୀକରଣ ହେବାକୁ ଯାଉଛି, ଯାହାକୁ ନେଇ ସହାୟତା ଆବଶ୍ୟକ ହେଉଥିବାକୁ ନେଇ ମିଶୁଆଡ଼ରେ ଏବେ ଇଷ୍ଟିନ୍ସକୁ ନେଇ ସର୍ଭେ ପକ୍ଷରୁ ଏକ ରିପୋର୍ଟ ଆକଳନ କରାଯାଇଛି। ପରବର୍ତ୍ତୀ ଖବର, ଏକ୍ସଚେଞ୍ଜ ଲିଖିତ ଶିଳ୍ପ ଶ୍ରମିକଙ୍କୁ ପାଇବେ ଭତ୍ତା। ସୂଚନା ଅନୁଯାୟୀ କରୋନା ମହାମାରୀ ପ୍ରଭାବରେ ନିଯୁକ୍ତ ହୋଇଥିବା ଶିଳ୍ପ କ୍ଷେତ୍ରରେ ଶ୍ରମିକଙ୍କୁ କ୍ଷେତ୍ର ସରକାର ବେକାରିଆ ଭତ୍ତା ଦେବେ। କର୍ମଚାରୀଙ୍କ ହାରାହାରି 3 ମାସ ଦରମା 50% ଅର୍ଥରାଶି ପ୍ରକାଶ ଆକାରରେ ଦିଆଯିବ। ଏ ସମ୍ପର୍କରେ ଏକ ପ୍ରସ୍ତାବକୁ କର୍ମଚାରୀ ରାଜ୍ୟ ବୀମା ନିଗମରେ AICରେ ବୋର୍ଡ ମୁଖ୍ୟରୁ ମୁହୂର୍ତ୍ତ ନେଇ ଏକ ମଞ୍ଜୁର କରିଛନ୍ତି। ESRIରେ ବୋର୍ଡ ପକ୍ଷରୁ ମଞ୍ଜୁରୀ ପ୍ରଦାନ କରାଯାଇଛି। ଶ୍ରମ ଶ୍ରମିକ ସନ୍ତୋଷ କୁମାର ଗଙ୍ଗାଧର ଅକ୍ଷବରେ ଏହି ବୈଠକ ହୋଇଥିଲା। ପ୍ରସ୍ତାବ ଅନୁସାରେ ଚଳିତ ବର୍ଷ ମାସରେ 24ରୁ ଆସନ୍ତା ଡିସେମ୍ବର 31 ମଧ୍ୟରେ ଯେଉଁ ଶିଳ୍ପ ଶ୍ରମିକମାନେ ନିଯୁକ୍ତି ହରାଇଛନ୍ତି ଏବଂ ହରାଇଥିବା ଆଶଙ୍କା ରହିଛି, ସେମାନଙ୍କୁ ଏହି ଭତ୍ତା ଦିଆଯିବ। ES ଏବଂ IC ଆକଳନ କରିଥିବା ଏକ 81 ଶ୍ରମିକଙ୍କୁ ଏହି ଭତ୍ତା ପାଇବେ।
परवर्ती खबर पीएम किसान योजना। पीएम किसान योजना आसिला बड़ घोषणा। सूचना अनुसार समस्त किसान अधिकारी को मिलिबो किसान क्रेडिट कार्ड, जहाँकि मोदी सरकार बड़ घोषणा करछंती। एबे सूचना अनुसार पीएम किसान योजना समस्त चाषी मान को मिलिथिबा टंका को नहीं पुणी घोषणा करछंती 2000 टंका देबाकू जाउछंती थर्ड किस्तिर माने थर्ड इंस्टॉलमेंट रे मिलिबो। सूचना अनुसार समस्त चाषी मान को बहुत बड़ घोषणाटी करछंती मोदी सरकार। परवर्ती खबर आसंता 23 तारिख में उत्तर पश्चिम बंगोपसागर में आउ एक लघुचाप सृष्टि होबार संभावना रही। यार प्रभाव में आसंता 24 और 25 तारिख उपकूल एवं अभिरंत ओडिशा रे प्रबल अति प्रबल वर्षा हेबो बोली पाणीपाग विभाग पक्षर सतर्क सूचना जारी करा जाय। लघुचाप जुगु 23 तारिख राति रे वर्षा आरंभ हेबो। 24 तारिख में बालेश्वर, भद्रक, जाजपुर, केन्द्रापड़ा, जगतसिंहपुर, कटक, मयूरभंज, केउंझर एवं ढेंकानाल जिले में केतक स्थान में प्रबल अति प्रबल वर्षा हेबार संभावना रही। सब जिला पाणीपाग विभाग पक्षर एलर्ट जारी करा जायछि। एही समय रे अनुगुल, संबलपुर, मालकानगिरी, कोरापुट, कलाहांडी, कंधामाल, सुंदरगढ़, देवगढ़ एवं नवरंगपुर जिले में प्रबल वर्षा हेबार संभावना रही।